दोस्तों, आज हम जानेंगे शिखर जी के बारे में। शिखर जी ये जैन धर्म का प्रमुख तीर्थ है। इसे पारसनाथ पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। ये तीर्थ भारत के झारखंड प्रदेश के गिरिडीह जिले में मधुबन क्षेत्र में स्थित है। इस पहाड़ की चढ़ाई उतराई करीब 18 मील है। जैन धर्मशास्त्रों के अनुसार जैन धर्म के 24 में से 20 तीर्थंकरों और अनेक संतों व मुनियों ने यहाँ मोक्ष प्राप्त किया था, इसलिए यह सिद्ध क्षेत्र कहलाता है। जैन धर्म में इसे तीर्थराज अर्थात तीर्थों का राजा कहा जाता है। यह छोटा नागपुर पठार पर स्थित एक पहाड़ी है।